स्पेस में एक ऐसी आवाज़ रिकॉर्ड हुई जो किसी एलियन सिग्नल जैसी लगती है। 1977 में साइंटिस्ट ने स्पेस से एक स्ट्रॉन्ग रेडियो सिग्नल डिटेक्ट किया जो सिर्फ 72 सेकेंड तक चला, फिर हमेशा के लिए गायब हो गया। ये सिग्नल इतना स्ट्रॉन्ग और क्लियर था कि साइंटिस्ट को लगा शायद ये किसी इंटेलिजेंट सोर्स से मिला हो। उन्होंने सालों तक इस सिग्नल को दोबारा ढूंढने की कोशिश की, पर ये कभी वापस नहीं मिला। मतलब हम स्पेस में अकेले नहीं हैं, या फिर किसी ने एक बार सिग्नल भेजा और फिर कभी कांटेक्ट नहीं कर पाया।